क्रीमिनो रिंग नंबर 113, DNA फीमेल, उम्र इसकी है 5 से 6 महीने के दरमियान। ये मेरा कंफर्म ब्रीडिंग पेयर है। ग्रीन फिशर स्प्लिट ऑफ लाइन स्प्लिट ब्लू स्प्लिट फेल फेलो DNA मेल, उसके साथ ब्लू ऑफ लाइन स्प्लिट फेल फेलो DNA फीमेल। ब्रीडिंग पेयर है, इसने 2 क्लच मेरे पास दिए एंड विजुअल पेल फेलो निकाल दिए, बस एक बच्चा अफसोस के साथ मरा है। मैंने कहा चलो लोगों को दिखा दूं कि ये इस पेयर का बच्चा है। अगर कोई इंटरेस्टेड हुआ इस ब्रीडिंग पेयर में मुझसे रब्ता करे। ठीक हो गया। ग्रीन फिशर स्प्लिट ऑफ लाइन स्प्लिट ब्लू DNA मेल, रिंग नंबर NS 676, और उसके साथ एक शानदार वायलेट यूविंग फिशरी की फीमेल, रिंग नंबर NS 621। ये भी 2 अलग पेरेंट्स के हैं और होम ब्रीड है। वेरी गुड क्वालिटी, जिसको समझ आता है जोड़ा ले।